بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأفضلية والقدم ووسم كل شيء ما عداه بالفناء والعدم كما قال عز شأنه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت وقال كن من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزب عنه معاصي العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيبه المسيئين عدل وعفوه تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله هداة المهديين من ركب سفينته النجا واهتدى ومن تخلف عنها ضل فغرق فهوى وصيب عباد الله والنفس بالاعتصام بالتقوى فإنه حبل متين وعروة وثقى وبمباركتكم الموت قبل حلوله وإعداد الأمن الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل وإن تفر منه أو كنتم في بروج مشيدة الله الله عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى فناء وكل مدة فيها إلى انتهاء فواعجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن كركب وقوف من أبناء السبيل وسيضرب عليهم طبل الرحيل فيرتحلون أما قليل وصفا إلى متى تلك الرقدة ونحن في دار البلاء محفوفة وبالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا تسلم نزالها العيش فيها مذموم والأمان فيها معدوم كيف لا تعتبرون وإخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا وفقدت أجسادهم وعميت أخبارهم أمدا طويلا جيرانا لا يتنسون وأخرى لا يتدورون وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرط غربتنا ومصيبتا وما أسر الطلب بعد السفر وأقل الذات ونفسا إذا أسلمنا الأحبة إلى الملائكة الغلاد الشداد وأخذنا إذا انقطع ذكرنا عن خواطر الأحباء والأقرباء صلوات بيت محمد وعلى محمد ظاہر ہے کہ بہت سے حالات جو آپ کو معلوم ہوتے ہیں وہ آج کل ٹی وی کی طرف لوگوں کی توجہ کم ہوتی ہے اور جو سوشل میڈیا ہے اس کی اہمیت آج کل زیادہ بڑھ گئی ہے لہذا آج سے صحیح فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے اور اس سے زیادہ تر غلط فائدہ اٹھایا جاتا ہے اور سب سے بڑی مشکل اس میں یہ ہے کہ اس میں فیک آئیڈیا جو ہیں اور نقلی آئیڈیا جو ہے بہت ہوتی ہے ایک آدمی 20 مختلف آئیڈیوں سے وہ اپنا بنا لیتا ہے اور مختلف ناموں سے وہ اس میں اپنے پیغام ڈالتا رہتا ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 20 آدمی لکھ رہے ہیں وہ ہوتا ایک ہے اس سے لوگ سمجھتے ہیں ارے صاحب یہ تو 20 آدمی جو ہیں وہ اس طرح کی بات لکھ رہے ہیں 20 آدمی نہیں ہوتے وہ ایک ہی ہوتا ہے جو مختلف ناموں سے لکھتا رہتا ہے ایک ہی ہوتا ہے جو الگ الگ ناموں سے لکھتا رہتا ہے اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ایسے لوگوں کا صرف ایک علاج ہے وہ ہے بلاگ کرنا ادھر آپ نے بلاگ کیا ادھر ان کا دم گھٹا ادھر بلاگ کیا ان کا ٹیٹوا دبا ان کا یہ بلاگ کرنا نہیں ہوتا ان کا ٹیٹوا دبانا ہوتا ہے ان کا ٹیٹوا دبانا ہوتا ہے بلاگ کرنا نہیں ہوتا ہے کیونکہ ان کو اس کے پیسے ملتے ہیں ان کو ایک ایک پیغام کے ان کی اچھی اچھی رقم ملتی ہے ان کو اور خاص طور سے میری مخالفت تو بعض لوگوں پر واجب و لازم ہے کیونکہ اس کے بھی ان کو پیسے ملتے ہیں
एडमिनिस्ट्रेशन आपको मालूम के खिलाफ ज़ाहिर है कि तमाम इस तरह की खुफिया एजेंसियाँ हैं जो खिलाफ हैं, यहाँ तक कि एम्बेसीज भी ज़ाहिर के जितने मुजाहरे होते हैं तो वो सब मेरी तरफ से होते हैं, लिहाजा वहाँ एम्बेसीज भी वो मुखालफत में सब आगे आगे रहते हैं, तो लोगों को उनकी तरफ से मुय्यन किया जाता है कि मेरे खिलाफ लिखा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लिखा जाए, झूठी खबरें तरह तरह की खबरें बना बना के गढ़ गढ़ के सब वो पेश की जाए ताकि बदनामी हो। और देखिए हमेशा एडमिनिस्ट्रेशन का भी यही तरीका होता है, अगर किसी बहुत बड़े कारखाने में अगर हड़ताल हो जाए वहाँ की यूनियन की तरफ से, तो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन फौरन कोई नकली यूनियन बनाता है, दो चार लोगों को खरीद कर, दो चार लोगों को पैसे देकर वो नकली यूनियन बनाकर उस हड़ताल की मुखालिफत करवाता है। वो मालिक ही के लोग होते हैं, उस कंपनी के मालिक ही के लोग होते हैं कि जो इसके ज़रिए से ख़रीदे हुए होते हैं, और वो जो हड़ताल के आपको किसी नाइंसाफ़ी पर किसी जुल्म के ऊपर तनख्वाह बढ़ाना है, तनख्वाह कम है, तमाम चीज़ें मतलब फसाद वहाँ पर है, उसके लिए मालूम हड़ताल हो गई और लीडर को लग गए कि हाँ सब ये हड़ताल होना चाहिए, हमें ये हक़ मिलना चाहिए, मज़दूरों को ये हक़ मिलना चाहिए, मज़दूरों के साथ ये नाइंसाफ़ी हो रही है, फौरन जो मालिक होते हैं कंपनी के एक नकली यूनियन फौरन बना लेते हैं, और उसके बाद वो उसमें अपने पैसों से लोगों को भरते हैं उसमें और वो उसकी मुखालिफत शुरू कर देते हैं। यही पूरी पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन की होती है कि ट्रेनिंग दी जाती है, जो डीएम वगैरह होते हैं सब होते हैं, इनको ट्रेनिंग दी जाती है कि किस तरह से आपस में फूट डालो, किस तरह से पैरेलल लीडरशिप तैयार करो ताकि जो असली लीडरशिप है वो मखदूश हो जाए, वो बदनाम हो जाए, लोगों की तवज्जो बढ़ जाएगा, अरे भाई ये तो ये कह रहे हैं और ये कह रहे हैं, पता नहीं क्या सच है, तो लोग जो है वो तशवीश में मुबतला हो जाएं, लोग धोखे में मुबतला हो जाएं, लिहाजा ये पॉलिसी के तहत ये लीडर नकली लीडर बनाए जाते हैं और इनको बाकायदा तनख्वाहें मिलती हैं, इनको बाकायदा बहुत बड़े बड़े फंड्स मिलते हैं जिसके ज़रिए से वो अपनी नकली लीडरशिप चलाते हैं, लिहाजा यही काम यहाँ पर भी किया गया और हम शुरू से यही किया, वालिद मरहूम के ज़माने से भी यही काम हो रहा था कि नकली लीडर बनाए गए थे और आज भी यही काम हो रहा है, अहले सुन्नत में भी नकली लीडर बनाए जाते हैं, शियों में भी नकली लीडर बनाए जाते हैं, उनमें भी नकली लीडर हैं, इधर भी नकली लीडर, फेक लीडरशिप होती है, ये पॉलिसी होती है। एक मरतबा बहुत पहले की बात है, 14-15 साल पहले की बात है कि साहब एक साहब बहुत हमारे खिलाफ़ बोल रहे थे और तमाम तहरीकों के खिलाफ बोल रहे थे, लेकिन उनकी कोई पब्लिक में सुन नहीं रहा था, कोई बात सुन, हर तहरीक का हमेशा वालिद मरहूम के ज़माने से नकली लीडरों ने हमेशा कोशिश की कि हर तहरीक नाकाम हो जाए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है वो खुद ही नाकाम रहे, खुद ही नाकाम रहे। लिहाजा एक मरतबा वो एक आईजी साहब यहाँ आते नए, तो मैंने उनसे कहा कि अगर पैरेलल लीडरशिप आपको बनाना ही है तो किसी कायदे के आदमी को दीजिए, इल्ला खैरे बेईमान सड़क छाप, इनको आप पैरेलल लीडर बनाएंगे तो इनकी कौम क्या मानेगी, ये तो खुद ही बेईमान है, इनकी कौम क्या मानेगी। तो इसका मतलब है कि पैरेलल लीडरशिप ये पॉलिसी के तहत होती है, पॉलिसी के तहत होती है, और ये हर हुकूमत की पॉलिसी होती है, हर एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी होती है कि पैरेलल लीडरशिप बराबर की एक लीडरशिप जो है वो बना दी जाए और उसको प्रमोट किया जाए। अब होता क्या है कि साहब कोई लड़का पहुंचा कि हमारी मोटरसाइकिल जो है वो बगैर लाइसेंस पकड़ गई है, अब इनकी पहले से सेटिंग है, इन्हें फ़ोन कर दिया, वो मोटरसाइकिल छूट गई, अब ये वो शहदाई हो गया, अरे साहब इससे बड़ा तो कोई लीडर ही नहीं है, इससे बड़ा तो कोई लीडर नहीं है, और मान लो कोई जेब कचरे पे काट जेब काटने में कोई पकड़ गया, इन्हें सिफारिश कर दी कि हमारा आदमी है, तो वो जेब कचरा किसी जेब काटने में पकड़ा गया, इन्हें फोन कर दिया थाने की चौकी पर, अरे हमारा आदमी छोड़ दीजिए, वो तो पहले ही से सेटिंग है, पहले ही से है कि साहब इनकी बात मानी जाएगी, मान लो जेब कचरा छोड़ दिया गया, वो जेब कचरा इनका शहदाई हो गया, वो लुटिया चोर जो है इनका शहदाई हो गया। तो इस तरह से इनकी छोटी छोटी कामों के जरिए से, छोटे छोटे कामों के जरिए से इनकी लीडरशिप मजबूत की जाती है ताकि छोटे छोटे बच्चे लड़के इनके साथ हो जाएं। तो ये सब साजिश के तहत होता है और असल लीडरशिप को डैमेज करने के लिए तमाम बातें होती हैं। ये यहाँ लखनऊ भी हो रहा है
और यही चीज़ वहाँ पर भी की गई, दिल्ली में भी की गई, कि उन्हीं एक बोर्ड का जो चेयरमैन है उसका नाम है अमानतुल्ला। अमानतुल्ला इससे पहले भी था, सैकड़ों बेईमानियों के उसके सबूत हैं, सैकड़ों बेईमानियों के उसके सबूत हैं, लेकिन वो केजरीवाल साहब के जो ईमानदारी का झंडा बुलंद किए हुए हैं कि मुझसे बड़ा कोई ईमानदार नहीं है, मुझसे बड़ा कोई सुलह पसंद नहीं है, उन्हीं ने फिर उसी बेईमान को कि जिसके ऊपर बेईमानियाँ साबित हैं दोबारा चेयरमैन दिल्ली वक्फ बोर्ड का बना दिया। ये अमानतुल्ला वो है कि जिसने हमेशा उस साथ दिया था उसका जिसका नर्सरी पर कब्जा, हमेशा हर मामले में उसका साथ दिया और पूरी कोशिश उनकी रही कि वो हटने ना पाए, यहाँ तक कि छोटी करबला के लिए अमानतुल्ला ने लिख कर दे दिया था कि ये वक्फ में शामिल नहीं है, वक्फ में दाखिल नहीं है। उसके बाद महमूद पराचा साहब जो थे वो वक्फ के वकील थे, उन्होंने बाद में उसकी रद्द की कि नहीं ये वक्फ में शामिल है कागजात के ज़रिए से। इसी तरह से जो वहाँ का जो माली था जो कब्ज़े में था पूरी कोशिश रही कि उसी के कब्ज़े में ही रहे, बाद में जब नाकाम हो गए तो उन्होंने एक नकली कमेटी बना दी जिसमें एक से एक माशाल्लाह अच्छे अच्छे लोग उन्होंने मुंतखब किए हैं, एक से एक उम्दा लोग उन्होंने मुंतखब किए हैं, जो उसका सदर है उस पर 126 करोड़ के गबन का मुकदमा है। हुकूमत के फंड में उसने नोएडा में उसने जो नोएडा में ये किसी कंपनी के वहाँ के ऊपर थे फाइनेंस में थे, फाइनेंस सेक्रेटरी थे, वहाँ 126 करोड़ का घपला किया जिसकी सीबीआई की जांच चल रही है। वो सदर मोहतरम है वो सदर मोहतरम है, और जो सेक्रेटरी थे जिनका मर्डर हुआ उनका नाम था सूफी कलवा, वो सट्टा किंग कहलाते थे। कितनी शानदार शख्सियत थी वो जो उन्होंने बनाई थी सट्टा किंग, उसी सट्टे की लड़ाई में वो यहाँ से अब तक बोरिया बिस्तरा बांध चुके और यहाँ वो जो उनका कत्ल हो गया उनका, उसी सट्टे ही की लड़ाई में आपस में उनका जो वो आपस में लड़ाई होती है माफियाज में उसी में उनका कत्ल हो गया वो चले। अब दूसरे साहब सेक्रेटरी बने हैं कि जो आप वो बराबर जो सवाल करने आ रहे थे वो उनके ऊपर भी तकरीबन 40-50 मुकदमे बेईमानियों के और फ्राड के उनके ऊपर हैं, वो माशाल्लाह आप सेक्रेटरी नए बनाए गए हैं वो। और उसके बाद मालूम हुआ कि इतने करोड़ खा गए, लखनऊ से भी एक साहब तशरीफ ले गए और ये ऐलान करके तशरीफ ले गए हिसाब लूँगा मैं। आप देखिए उनके जो बयान हैं उसमें सोशल मीडिया पर उन्होंने यही दावा किया था कि मैं हिसाब लेने जाऊँगा, हिसाब लूँगा, करोड़ों का घपला है, हिसाब लूँगा। और जब वहाँ बहादुर अब्बास ने कहा कि हम हिसाब देने के लिए तैयार हैं, हिसाब देने के लिए तैयार है मगर एक शर्त है कि अगर आपने हमारी बेईमानी साबित कर दी तो हम इस्तीफा दे देंगे, और अगर आप बेईमानी साबित नहीं कर सके तो आप उस इदारे से इस्तीफा देंगे जहाँ बेईमानियाँ कर रहे हैं आप। ये अब जो कहा तो सारे गुब्बारे से हवा निकली। अब वहां जब पहुंचे तो पहुंचते कह रहे हम हिसाब लेने नहीं आए, हिसाब जाने बहबोर गबन हुआ नहीं हुआ, चोरी हुई नहीं हुई, वो तो बहबोर जा रहे हम हिसाब लेने आए, हम इत्तेहाद का पैगाम लेकर आए। मालवा सारा गबन भी गायब हो गया, सारी चोरियां भी गायब हो गई और सारे इल्जाम भी गायब हो गए, हम इत्तेहाद के लिए आए हैं, लिहाजा हम इत्तेहाद के लिए बस हम ये चाहते हैं कि यहाँ का जो हिसाब है वो वक्फ बोर्ड में पेश कर दिया जाए, वहाँ जो दिल्ली वक्फ बोर्ड है। बहादुर अब्बास ने हिसाब की कापी दिखाई उनको, कह रहे कि ये वक्फ बोर्ड की मोहर दस्तखत मौजूद है, अरे तब तो ठीक है, तब तो बिल्कुल ठीक है, तब तो मुतालबा मेरा पूरा हो गया है, तब तो ठीक है। यहाँ से कह के गए थे हिसाब लेंगे, वहाँ कह सब ठीक है कहकर वहाँ से आ गया और यहाँ लिखा जा रहा है शेर दहाड़ रहा था, अरे चू भी तो नहीं कर पाए, दहाड़ना तो दूर की बात है, चू नहीं कर पाए, दहाड़ना तो बहुत दूर की बात है, और वहाँ सदर देकर
वापस आ गए। मैंने यहाँ से फ़ोन कर दिया था कि भाई इनके साथ कोई तारुफ न किया जाए, इनको आने दिया जाए, इनके सामने सारे हिसाब किताब रख दिए जाए। ये मैंने यहाँ से फ़ोन किया, उसकी रिकॉर्डिंग भी है, अगर रिकॉर्डिंग उसकी नष्ट कर दी जाए तो पता होगा। हम बहादुर बाद को फ़ोन किया कि कोई तो अगर उनको रोका गया तो उनको कहने का मौका मिलेगा। देखिए बेईमानियाँ हो रही थी तभी मुझे रोका गया, बात तभी मुझे रोका गया। मैंने यहाँ से सख्त उनको कह दिया था कि बिल्कुल इनको आने दिया जाए, इनको इस्तकबाल इनका किया जाए वहाँ पर और इनको बाकायदा हिसाब किताब दिखाए जाए। मगर उसने कहा बस शर्त यही है कि अगर हमारी बेईमानी साबित कर दें तो हम सब इस्तीफा दे देंगे, वरना फिर ये अपने इदारे से कि जहाँ के ऊपर इनका पूरा कारोबार और पूरा ख़ानदान का खर्चा चल रहा है उससे इनको इस्तीफा देना होगा। और वहीं के ऊपर मानो गुब्बारे से फुर से हवा निकल गई पूरी, और उसके बाद वहाँ पर इत्तेहाद का नारा देकर चले आए। उसके बाद वहाँ कोई साहब थे, उन्हें जाके इन्हीं के लोगों में उन्हें जाके सब फाड़ा फूड़ी की सब जितने थे वहाँ पर नोट डाला, उन्होंने जितने बहने लगे थे वो लगे थे। उसके बाद ये भी कहा कि जो आएगा मैं उनको गोली मार दूंगा, जो आएगा वही गोली मार दूंगा। उनकी वीडियो भी है जिसमें हाथ में पिस्टल वगैरह लिए हुए हैं, वो ये कह के कि हम गोली मार देंगे। तो मैंने ऐलान किया कि मैं पहुँच रहा हूँ, आपको गोली मारना हो तो मुझे मारिए। और उसके बाद बहुत बड़ा जलसा हुआ वहाँ के ऊपर, बहुत बड़ी तादाद में उलमा उसमें शरीक हुए और अफराद कौम भी बड़ी तादाद में शरीक हुए। पूरा जलसा ख़त्म हो गया, तीन तकरीबन 2 बजे शुरू हुआ, 5 बजे वो जलसा ख़त्म हुआ। और मैं उस वक्त दुआ मांग रहा था उस वक्त तमाम पूरी कौम के लिए। उस वक्त यही सरफराज साहब उठ खड़े हुए जो उस कमेटी के सिक्रेटरी बनाए गए, कह रहे मैं कुछ कहना चाहता हूँ, मैं कुछ बात करना चाहता हूँ। तो वहाँ लोगों ने कहा भैया 3 घंटे से जलसा चल रहा था, अब आपको बीच में आना चाहिए था, अब तो जलसा ख़त्म हो रहा है, दुआ हो रही है, अब आप उठ के आए हैं। तो नहीं नहीं मैं कहना चाहता हूँ, मैं कह जबकि कोई कानून इजाज़त नहीं देता कि जब जलसा ख़त्म हो गया तब किसी को बोलने की इजाज़त दी जाएगी, हाँ आप बोलिए आप। मगर क्योंकि वो फसाद फैलाने के मकसद से आए थे कि अगर बोलने की इजाज़त न दी जाए तो अपनी कुर्सियाँ तोड़ने लगे, उछालने लगे, सब करने लगे, वो सब इसी मकसद से आए थे। तो मैंने कहा नहीं, इनको बोलने दिया जाए। आप देखिए पूरा वीडियो मौजूद है जिसमें मैंने कहा है तो इनको इजाज़त दी जाए कि ये बोले। तो उसके बाद वो बोले काफ़ी देर तक, ये इल्ज़ाम वो इल्ज़ाम वो इल्ज़ाम वो इल्ज़ाम कि साहब अभी तक यूनिवर्सिटी क्यों नहीं बनी, अभी तक रोज़ा क्यों नहीं बना, और पता नहीं तीसरा पाँच इल्ज़ाम लगाए। उसके बाद जैसे ही बहादुर अब्बास जवाब देने खड़े रहे, इनके साथ 25-30 लोग पहले से मौजूद थे, उन्होंने हुल्लड़ हंगामा नारेबाजी शुरू कर दी पूरी और जवाब दे ही नहीं दिया। मैंने कहा कि भाई आप जब एतराज़ किया है तो फिर आप जो है जवाब भी सुनिए, और जवाब अगर गलत हो तो आपको हक होगा कि आप कहें कि भाई ये जवाब सही, जवाब सुन ही नहीं रहे हैं तो फिर आपको फैसला कैसे करेंगे आपके जवाब सही है कि गलत है। बारह जलसा धर्म भरम हो गया। फिर दूसरे दिन मैंने कहा फिर जलसा होगा, क्योंकि वो ये सोचता कि दूसरे दिन जलसा ना होता तो सोचते डर के भाग गए, यही आता कि साहब डर के भाग गए। हमने कहा दूसरे दिन फिर जलसा होगा। फिर जलसा शुरू हुआ और उलमा सब वहाँ की तकरीर उसमें कर रहे थे। अब ये बीच में उठे थे कि हाँ मैं कुछ कहना चाहता हूँ। अभी कल तो आप तकरीर कर चुके, सब चीज़ें कह चुके, आप अपनी बात कह चुके थे मगर हमारी बात नहीं सुनी आप, यार आज वादा कीजिए आप, हम इजाज़त देंगे आपको, वादा कीजिए कि आप अपनी बात कहने के बाद सिक्रेटरी का जवाब भी सुनेंगे, ये नहीं कि हुल्लड़ हंगामा आप शुरू कर देंगे। कहा कहाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक, उनको इजाज़त दी गई। तकरीबन 25-30 मिनट उन्होंने पूरे इकदाम अपने दिखाया कि इलेक्शन गलत हुआ, तो ये जो है अजमर हैदरी है गलत नहीं बनी, और ये पता नहीं क्या तमाम चीज़ें कि वो जो लाइफ में बरात थे उनको वोट नहीं दिया गया, ये वोट देने का हक नहीं दिया, पूरे तमाम इल्जाम उन्होंने लगाए। उसके बाद नीचे उतरे और उसके बाद अब जब उन्होंने बोलना शुरू किया तो पूरे अपने साथियों के साथ नारे लगाते हुए निकल गए जलसे से बाहर। अरे हमने कहा आप वादा कर चुके थे कि सुनेंगे, और आपने यहाँ वादा किया था कि सुनेंगे, लेकिन वो पूरे अपने नारे लगाते हुए तब इसके कि वो जवाब दे बहादुर अब्बास, पूरा उनका टोला जो था वो सब बाहर निकल गया। उसके बाद बहादुर अब्बास ने पूरे सब जवाब दिए, वो भी इंटरनेट पर मौजूद, तो जवाब का मौका नहीं दोहराने का कि पूरे जवाब सब दोहराए जाएँ, तो वो सब इंटरनेट पर मौजूद है। तो इसका मतलब है प्लानिंग क्या थी, प्लानिंग ये थी बाहर तकरीबन 500 पुलिस वाले खड़े हुए थे और वहाँ के जो SHO वो खड़ा हुआ था, आपस में सेटिंग थी उनमें
कि तुम मारपीट करना, लड़ाई झगड़ा होगा, लाठी डंडे चलेंगे, हम घुस आएंगे अंदर, दस इधर के दस उधर के, और वहां पर ताला लगा दिया जाएगा दरगाह में कि साहब डिस्प्यूटेड है, लिहाजा इसमें पुलिस अपना ताला लगा रही है, लिहाजा न तुम्हारा रहेगा न हमारा रहेगा। ये प्लानिंग थी, पूरी पूरी प्लानिंग ये थी। लिहाजा मैंने सख्ती से कहा था कि कुछ भी करें, गालियां भी दें तब भी कोई जवाब नहीं दिया जाएगा, गालियां भी जवाब नहीं दी। दो आदमियों को मारा वहां पर, कभी आज सीना फुलाया, यहां भी गिरा था, हम तो पीट लिया, हमने तो पीट लिया। और एक लड़का जा रहा था बाहर किसी काम से, उसको इन्होंने मारा, पीछे उसके चाकू के निशानात हैं, खबर मिली मुझे। मैंने कहा बिल्कुल हरगिज़, उसको अस्पताल में दाखिल कीजिए, FIR कीजिए, पुलिस पे FIR कीजिए, जवाब नहीं होना चाहिए, जवाब नहीं होना चाहिए। एक ये हरकत की उन्होंने कि जो कुर्सियाँ जलसे की थी, वो जलसा शुरू होने से पहले उन्होंने 25-30 कुर्सियाँ उठा के ले गए, वो कि इस पर झगड़ा हो जाए, यहाँ झगड़ा हो जाए, लेकिन उसके बाद भी कोई इस पर झगड़ा नहीं किया गया। उसके बाद एक रिटायर्ड CID अफसर है, पहले CID अफसर थे किसी ज़माने में, अब रिटायर हो चुके हैं, बेचारे बूढ़े हो चुके हैं, तकरीबन 70 बरस का उनका सीन होगा, 10 बरस पहले रिटायर हो चुके हैं। वो गए कि कुर्सियाँ कब पड़ रही थी, क्या 2-4 कुर्सियाँ आप दे दीजिए, आप यहाँ से ले गए हैं, ये कुर्सियाँ किराए पर आई हैं, ये दरगाह की नहीं है जो आप उस पर ले गए उठा के। तो उनको उन्होंने मारा, उनके साथ भी बदतमीजी की उन्होंने, क्या अब तो फसाद होगा, अब तो झगड़ा होगा। इस पर भी मैंने कहा कि नहीं, इसकी FIR तो की जाए और कोई किसी किस्म का इसका बदला ना लिया जाए। लिहाजा जिसकी वजह से उनकी साजिशें अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से नाकाम हो गई, अल्लाह का शुक्र है कि उनके पोल खुल गए, साजिशें नाकाम हो गईं, उनके झूठ के पोल पूरे खोल दिए गए। आप इंटरनेट पर जो बहादुर अब्बास ने जवाब दिए हैं उसको आप देख लें कि हर बात का उनका जवाब दिया गया है, हर बात उनकी गलत है। और दूसरी चीज़, आखिरी चीज़ मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि उनकी जो कमेटी बनी है वो नकली है। क्यों? क्योंकि चेयरमैन को हक हासिल नहीं है कि अकेले फैसला करें, चाहे यहाँ का चेयरमैन हो चाहे किसी वक्फ का चेयरमैन हो, उसको हक हासिल नहीं है कि अकेला फैसला करे। वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में यह है, एक शिया मेंबर उसका है कि शियों के मामलात पे जब तक शिया मेंबर की उसमें तस्दीक नहीं होगी उस वक्त तक शिया कोई मामला जो है चेयरमैन को हक नहीं फैसला करने का। और जो वहाँ के शिया मेंबर हैं खातून, उनके कोई दस्तखत इनके हुक्म पर नहीं है कभी कमेटी बना रहे हैं। दूसरी चीज ये है कि CEO की जब तक दस्तखत ना हो चेयरमैन का कोई हुक्म काबिल कबूल नहीं होता है, और वहाँ के CEO ने एक कमेटी का जो इनका हुक्म था उस पर दस्तखत नहीं किए हैं। जब दस्तखत नहीं किए तो ये कमेटी जाली हो गई, ये कमेटी नकली हो गई। तो इसका मतलब कि नकली कमेटी बनाकर और एक असली कमेटी जो है उसके खिलाफ हंगामा किया जा रहा है। अमानतुल्लाह दुश्मन तरीन इंसान शियों का, और उसके साथ यहाँ के मौलवी भी जाकर मिल गए हैं और वहाँ के लोग भी उसके जाकर मिल गए हैं। और मुझे बस आखिरी जुमला करना चाहता हूँ, मुझे मुसद्दका इत्तला है, कई मरतबा जो दरसरी पर कब्जा जिसका था, पहले बाप था मुईद खान, अब उसके वो तो मर गया, उससे लड़ाई होती है, मुकदमाबाजी होती है, अब उसके बेटे हैं, जिसमें एक बेटे का नाम है वसीम। वहाँ जो बेटा का नाम वसीम है, वो वसीम यहाँ लखनऊ आया, अभी एक महीना भर पहले, डेढ़ महीने पहले की बात है, लखनऊ आया और कुछ शियों से भी मिला वो, और कुछ अहले सुन्नत हज़रात से भी मिला। उसने कहा मैं कलबे जवाद साहब से मिलना चाहता हूँ, उससे मुलाकात करना चाहता हूँ, उससे बातचीत करना चाहता हूँ। अरे साहब मैंने तो नर्सरी छोड़ दी है, अब मुझ पर मुकदमा क्यों कायम है? मुकदमा 1300 करोड़ का उस पर कायम है कि 20 साल तक उसने किराया नहीं दिया, तो 1300 करोड़ किराया बन रहा है सर्किल रेट के लिहाज से। और मुकदमा हाजीपुर हैदरी ने कायम किया उसके ऊपर। लिहाजा हम ये बात करना चाहते हैं, अरे वो उसको माफ़ किया जाए, उसको छोड़ दिया जाए, अब दरसरी तो आपके कब्जे में आ ही गई है, लिहाजा अब क्या ज़रूरत है कि मुकदमा चलाया जाए। लिहाजा वो मिलना चाहता हूँ कलबे जवाद साहब। उन्होंने कहा कि भाई हमारी हिम्मत नहीं कि आपको मिलवा सकें उनसे, हमारी हिम्मत नहीं आपको उससे मिलवा सकें। हाँ एक साल और है,
हम उनसे मिलवा सकते हैं, वो आपकी हर बेईमानी में आपका साथ देंगे। क्योंकि यहाँ खुद बड़ी सी बड़ी बेईमानियां कर रहे हैं, लिहाजा उनके सामने बेईमानी की कोई हैसियत नहीं है। बहुत आपका साथ देंगे, लिहाजा उन गुरु के पास लेकर गए। वो गुरु के पास लेकर गए और गुरु ने पता नहीं आपस में क्या मुआहदा हुआ, भाई 1300 करोड़ का मामला है, उसको बचाने के लिए 2-4 करोड़ कोई भी खर्च कर सकता है, लिहाजा आप आइए मेरी मदद की। तब ये पहुंचे थे मदद करने के लिए। इसका मतलब ये है कि यहाँ के वसीम से भी इनकी साजिश है और वहां के वसीम से भी इनकी साजिश है। ये माशाल्लाह हर बेईमान से इनके अच्छे ताल्लुकात हैं और हर शरीर से इनके दुश्मनी चली आ रही है। एक सलवात भेजे पर मोहम्मद, लिहाजा अल्लाह का शुक्र है कि साजिशें नाकाम होगी। बतफैले मोहम्मद व आले मोहम्मद। और आज भी हमारा कहना है कि अगर किसी को हिसाब लेना हो तो एक्सपर्ट जो होते हैं हिसाब के उनको लेकर वहाँ जाएं और जाकर उस हिसाब किताब को देखें। अगर गलत साबित होता है वहाँ कोई भी, तो फिर पूरी कमेटी इस्तीफ़ा दे देगी। वहाँ की पूरी कमेटी वहाँ की इस्तीफ़ा दे, वहाँ ऐलान हुआ यही कि अगर बेईमानियाँ कोई एक्सपर्ट, देखिए हम ना हम समझ सकते हैं हिसाब ना आप समझ सकते हैं हिसाब, उसके लिए अलग एक्सपर्ट होते हैं, सीए कहलाते हैं और एक्सपर्ट कहलाते हैं। वो लेकर जाए कोई भी 2-4-10 जितने हो ले जाए और उसको दिखाएं। अगर वो कहे कि हाँ नहीं यहाँ के ऊपर बेईमानी है, यहाँ पर गलत है, दर्द है, ये दर्द है, तो मैं यहाँ पर मेंबर से मस्जिद से वादा करता हूँ, ये ऐलान करता हूँ कि पूरी कमेटी इस्तीफ़ा दे देगी। लेकिन साबित तो करो, ये नहीं आप तो शाबाशी देकर आ गए, गए थे हिसाब लेने और आ गए शाबाशी देकर वापस, और यहाँ चिल्ला रहे शेर की तरह दहाड़ रहे थे। अरे वहाँ तो मुझसे चू भी नहीं निकली थी, दहाड़ना तो बहुत दूर की बात है। एक सलवात भेजे पर मोहम्मद, पालने वाले तेरी बारगाह में दस दुआ है कि तमाम जितने भी औकाफ की जितने भी जायदादें हैं सबकी हिफाजत फरमा, जो बेईमानों के पास हैं उनके हाथों से निकल कर ईमानदारों के पास आएँ। इसी तरह से यहाँ का जो वक्फ बोर्ड है उसमें भी अच्छे लोग आएँ, सही लोग आएँ, कि जिसकी वजह से इमाम की जायदादों की हिफाजत हो सके और जो मकसद औकाफ का है उस औकाफ उस मकसद के मुताबिक उन औकाफ का काम चल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलअस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू वमिलू सालिहात फतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا اله الا هو الحليم الكريم غافر الذنب قابل التوبه وهو الغفور الرحيم سبحان من سبقت رحمته غضبه وبسط يدينا بالرحمه سبحان من لم يكلف نفسا الا دون وسعها فاعف عن السيئات ولم يجاز بها سبحان من لا يزداد على معاصي العباد الا كرما وجودا ولا كثرة الذنوب الا عفوا وصفحا نشهد ان لا اله الا الله والعطوف على العباد بجوده والعواد على المذنبين بحلمه ونشهد ان محمد النبيه وحبيبه سيد المرسلين وشفيع المذنبين بعثه رحمه للعالمين صلى الله عليه واله الداعين الى سبيل الله بالحكمه والموعظه الحسنه قادة الأمم وأولياء النعم ومعادن الرحمة أوصيكم عباد الله ونفسي بالتوبة عما سلف من ذنوبكم والإنابة عن الأوزار التي استغرقت ظهوركم فإنه تعالى كريم بكم
رؤوف عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. قال الله تعالى وقولوا الحق توبوا الى الله توبة نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. وقال قل يا عبادي الذي اسرفوا على انفسهم ولا تقوموا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب. ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع النبيين شفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه واله وعلى امام المسلمين وقائد الغر المحجلين امير المؤمنين علي بن ابي طالب وعلى سيد نساء العالمين فاطمه بنت رسول الله وعلى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى محمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي عليهم الصلاه والسلام اجمعين. اللهم صل على مولانا صاحب الزمان الحجة القائم بالحق المنتظر المهدي الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الغراء بوجوده ثبت الارض والسماء. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.